हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम गुज़र रहे थे तो एक शख्स ना ज़मीन पे पड़ा है, उसकी दोनों टांगें कटी हुई हैं, दोनों हाथ भी कटे हुए हैं और आंखें भी कोई नहीं, अंधा है, सुनता है, बोलता है, लेकिन ये तीन आज़ा उसके जिस्म के मौजूद नहीं। जनाब ईसा अलैहिस्सलाम ने देखा लोग खड़े हैं तो आप भी वहाँ तशरीफ़ ले गए। तो वो बंदा कुछ बोल रहा था, और बोल क्या रहा था? कह रहा था या अल्लाह तेरा शुक्र है, या अल्लाह तेरा शुक्र है, या अल्लाह तेरा शुक्र है, दुख कबूल मोहम्मद बख्शा राजी रहन प्यारे, तेरा शुक्र है, तेरा शुक्र है, तेरा शुक्र है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने